poem describing the world and a man's position in it. It's a pleasure to read. The world is indeed beautiful, covered with oceans and greenery. The air is everywhere, on land, on the sea, and on the top of the hills. The earth natures the human civilization, which has made its mark on the natural landscapes. The poet finds himself very small when he compares himself on the great earth. But then he knows that he is the finest creature on the earth, the only one who can love and who can think. दुनिया के बारे में ये सुंदर कविता, इसमें एक व्यक्ति की स्थिति का वर्णन करने वाली ये सुंदर कविता है। इसे पढ़ने में बहुत आनंद आता है। दुनिया वास्तव में सुंदर है, महासागरों और हरियाली से आच्छादित है। हवा हर जगह उपस्थित है, समुद्र और पहाड़ियों की चोटी पर है। पृथ्वी मानव सभ्यता का पोषण करती है, जिसने प्राकृतिक परिदृश्य पर अपनी छाप छोड़ी है। कवि खुद को बहुत छोटा पाता है जब वह अपनी तुलना महान धरती से करता है, लेकिन फिर वह जानता है कि वह पृथ्वी पर सबसे अच्छा प्राणी है। केवल वही जो प्यार कर सकता है और सोच सकता है। Chapter 4 Wonderful World. What feeling arises in you when you think of the gift that Mother Earth has given you? Chapter 4 आश्चर्यजनक संसार. Wonderful means आश्चर्यजनक. What feeling arises? ऐसी कौन सी भावना आपके अंदर उठती है जब आप मदर अर्थ, धरती माता ने बहुत सारे गिफ्ट जो आपको दिए हैं उसके बारे में आप सोचते हैं, तो आपके मन में कौन सी भावना जागृत होती है या कौन सी भावना उठती है? अराइज मीन्स उठना. ग्रेट वाइड ब्यूटीफुल वंडरफुल वर्ल्ड. महान विस्तृत सुंदर आश्चर्यजनक संसार. With the wonderful water round your curled. आश्चर्यजनक सागर मेखला से आवृत. सागर मेखला से आवृत मतलब संसार चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है. कर्ल्ड मीन्स सराउंडेड. सराउंडेड मीन्स चारों ओर. एंड द वंडरफुल ग्रास अपॉन योर ब्रेस्ट. और आश्चर्यजनक रूप से तुम्हारे सीने पर हरियाली छाई हुई है. ब्रेस्ट मीन्स सीना, छाती या वक्ष. तो कवि कह रहा है कि तुम्हारे जो सीने पर हरी घास के द्वारा हरियाली छाई हुई है. वर्ल्ड यू आर ब्यूटीफुली ड्रेस्ड. संसार तुम बहुत सुंदर पोशाक पहने हुए हो. यू आर फ्रेंडली अर्थ, हाउ फार डू यू गो. मैत्री भाव से पूर्ण धरती, तुम कितनी दूर तक जाती हो या तुम कितनी विस्तृत हो. विद द वीट फील्ड्स दैट नॉट एंड द रिवर्स दैट फ्लो. गेहूं के खेत जो लहलहाते हैं या नदियां जो बहती है. यहाँ नॉट का मतलब है स्वीकृत रूप में सिर हिलाना, परंतु यहाँ खेतों में जो धान लगी है उसको लहलाने को भी नॉट बोलेंगे, क्योंकि वो दोनों साइड को शेक होते हैं. Which cities and gardens
and cliffs and islands. किस शहर में, गार्डन्स में, बगीचे में, या क्लिफ्स मतलब चट्टानों पर, या फिर आइलस, आइलस मतलब टापू, आइलेट, आइलस और आइलेट एक ही चीज है. आइलस मीन्स टापू पर. एंड पीपल अपॉन यू फॉर थाउजेंड्स ऑफ माइल्स, और लोग जो हजारों मील तक तुम्हारे ऊपर बसे हुए हैं. क्या तुम्हारा इतना अधिक विस्तृत रूप है कि खेत भी है उसमें, और नदियां भी है, बगीचे हैं, गार्डन है, क्लिफ्स है, चट्टाने हैं, टापू है, और उसके साथ हजारों मील तक लोग बसे हुए हैं. Ah, you are so great, and I am so small. I tremble to think of you, world, it at all. ओह धरती, पृथ्वी, तुम कितनी महान हो और मैं कितना छोटा. जब मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ संसार, तो कांप जाता हूँ. And yet when I said my prayer today, और फिर भी जब मैं आज की प्रार्थना कहता हूँ, a whisper inside me seemed to say, एक फुसफुसाहट मेरे अंदर कहती प्रतीत होती है. Whisper means फुसफुसाहट. You are more than the earth, though you are such a dot. तुम पृथ्वी से बहुत अधिक हो, यद्यपि तुम एक डॉट हो. डॉट मीन्स बिंदु. तुम पृथ्वी से बहुत अधिक हो. उसके अंदर से आवाज आती है कवि के, जब वो अपनी प्रार्थना करता है आज की, तो अंदर से एक फुसफुसाहट, अंतरात्मा या अंदर से एक फुसफुसाहट आती है कि तुम पृथ्वी से बहुत ज्यादा हो, यद्यपि तुम एक डॉट हो, एक बिंदु हो. यू कैन लव एंड थिंक एंड द अर्थ कैन नॉट. तुम सोच सकते हो, समझ सकते हो, पर पृथ्वी नहीं.